कि स्नोरिंग जब होती है उस पेशेंट को पता नहीं होता है, इनफैक्ट शायद फैमिली फ्रेंड्स को ये चीज़ ज़्यादा पता होती है, बट नॉर्मली सर हम इसे कैजुअली ले लेते हैं बिकॉज हम ये मानते हैं कि ये ज़्यादातर तो मोटे लोगों में होती है। बिल्कुल। स्नोरिंग अगर किसी पेशेंट को या किसी भी पर्सन को अगर कंटिन्यूअस स्नोरिंग है, तो ऐसा नहीं है कि उस पेशेंट को अगर रोज स्नोरिंग हो रही है तो रोज वो फैटिगनेस की वजह से या टायर्डनेस की वजह से नहीं हो। पेशेंट इस चीज को उल्टा देते हैं, उनको ऐसा लगता है कि हमको बहुत ज्यादा थकान है, इसकी वजह से हमको स्नोरिंग हो रही है। राइट, ये सोचते हैं। जबकि ऐसा होता है कि अगर पेशेंट को स्नोरिंग है तो उसकी नींद पूरी नहीं हो रही है, तो उसको सारे दिन थकान रहेगी। तो इसलिए ये जो स्नोरिंग वाली प्रॉब्लम है, और ऐसा भी नहीं है कि केवल मोटे लोगों को ही होती है, स्नोरिंग जो है वो मोटे, पतले, मेल, फीमेल, बच्चे, किसी को भी हो सकती है ये प्रॉब्लम।